نبی یا رسول اللہ اغثنی یا رسول اللہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المكرمين أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. قرآن پاک کی وہ آیت کریمہ آپ لوگوں نے سماعت کی سنا جس میں اللہ تعالی نے چند وجہوں سے روزہ نہ رکھنے کی اجازت دی ہے مسلمانوں کو. چند وجہ ایسی ہے، چند سبب، کچھ اسباب ایسے ہیں، کچھ حالات ایسے ہیں کہ جن حالات میں روزہ نہ رکھنے کی اللہ تعالی نے اجازت دی ہے، اور روزہ نہ رکھنے پر ان روزوں کے قضا کرنے کا حکم دیا. قضا کا مطلب ہے کہ دوسرے دنوں میں اس کو پھر سے رکھ لینا. تو بعض صورت یہ ہے کہ جس میں قضا کرنے کا حکم دیا ہے، اور بعض صورت وہ ہے کہ جس میں فدیہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے. تھوڑی سی آج ہم اس کی وضاحت آپ کے سامنے رکھیں گے. اصل میں یہ سب مسائل بہت ہی وسیع ہیں، لمبے چوڑے ہیں، ایک ایک مسئلے میں ہزاروں مسئلے چھپے ہوئے ہیں. اب یہ پوچھنے والوں پر ہے اور بتانے والوں پر ہے کہ کن کن حالات میں روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے، قضا کرنے کا حکم ہے، اور کن کن حالات میں روزہ نہ رکھنے کا اور فدیہ دینے کا حکم ہے. یہ سب باتیں آپس میں پوچھتے رہنے کی ہے کہ جن کو اللہ تعالی نے علم دیا ہے، مسائل جن کو معلوم ہے، ان سے ہمیں اور آپ کو پوچھنا چاہیے. کل میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی تھی اس کی ابتدا یہاں سے ہوئی، ایام معدودات، کہ چند دن ہیں روزے کے گنتی کے کہ جس میں تمہیں روزہ رکھنا ہے. پھر اللہ تعالی نے فرمایا کہ فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدت من ایام اخر، اگر تم میں کوئی مریض ہو، بیمار ہو، یا سفر پر ہو، تو وہ ان دنوں کے روزوں کی قضا دوسرے دنوں میں کر لے. یہ اللہ تعالی کا حکم تھا، اللہ تعالی نے یہ آسانی مسلمانوں کو دی. اور فقہائے کرام جن کو اللہ نے علم کا سمندر، علم کا پہاڑ بنایا، ان لوگوں کا خاص کرم ہے کہ انہوں نے پورے قرآن کریم کا مطالعہ کرنے کے بعد، تمام حدیثوں کو پڑھنے کے بعد، روزہ نہ رکھنے کی جو صورتیں ہو سکتی تھیں ان تمام صورتوں کو اکٹھا بیان فرما دیا ہے، تاکہ ہم لوگوں کو زیادہ دشواری نہ ہو، سمندر اپچھنا نہ پڑے اور ساری چیزوں کو کھنگھاننا نہ پڑے، بلکہ ایک کتاب کا مطالعہ بھی اگر ہم کر لیں تو اس قسم کے تمام مسائل ہماری سمجھ میں آ جائیں. قرآن پاک نے یہاں دو آدمیوں کو روزہ نہ رکھنے کی اجازت دی، ایک تو وہ جو بیمار ہے اور دوسرے وہ جو سفر میں ہے. اب بیمار کی جو تفصیل ہے
वो तफसील फिका की किताबों के अंदर मौजूद है कि बीमार हो तो कैसा बीमार हो, बीमारी हो तो कैसी बीमारी हो, और रोजा न रखने के जो उज्र है बीमारी की हालत में वो कैसा उज्र है, इसको एक जगह फुकहाए किराम ने बयान फरमाया। मिसाल के तौर पर उन्होंने लिखा कि बीमारी तो है लेकिन रोजा रखने से बजाय नुकसान के फायदा होता है, तो उसको अब रोजा रखना चाहिए, उसको रोजा रखना चाहिए। लेकिन अगर रोजा रखने से उसकी बीमारी में उसको नुकसान होता है कि बीमारी लंबी हो जाती है या बढ़ जाती है, तो ऐसी सूरत में उसको रोजा न रखने की इजाजत है। अब बीमारी जो बढ़ती है उसका इल्म कैसे होगा, तो फुकहाए किराम ने लिखा कि उसकी तीन सूरतें हैं उसके इल्म होने की कि बीमारी कैसे बढ़ती है। या तो रोजा रखने के बाद कुछ अलामात और कुछ निशानियां जाहिर होने लगती, मसलन रोजा रखा तो आदमी का बदन कांपने लगा, आदमी बेहोश होकर गिरने लगा, आदमी का सर चकराने लगा, ये सब निशानियां ऐसी हैं जो निशानियां बतला रही हैं कि ये रोजा रखने से इसको यकीनन नुकसान होगा। तो जब निशानियां इस तरीके की जाहिर होने लगे जो बीमारी को ज्यादा, जिससे बीमारी ज्यादा होने का यकीन होने लगे, गुमाने गालिब होने लगे, तो समझो कि उस हालत में रोजा न रखने की इजाजत इस्लामी शरीयत ने आपको दी है। एक सूरत यह हुई कि निशानी जाहिर हो, और दूसरी सूरत यह है कि खुद आदमी को तजर्बा है, अपना एक्सपीरियंस है, तजर्बा है उसको कि जब हम रोजा रखते हैं तो हमारी बीमारी बढ़ जाती है, जब हम रोजा रखते हैं तो हमारी बीमारी और लंबी हो जाती है या ज्यादा हो जाती है, खुद उसको तजर्बा है। तो इस तजर्बे की बुनियाद पर भी वो रोजा न रखे तो शरीयत के नजदीक वो गुनहगार नहीं है, उसको ऐसी इजाजत है। और तीसरी सूरत क्या है कि तजर्बा भी नहीं है, निशानी भी नहीं है, लेकिन मुसलमान तजर्बाकार माहिर डॉक्टर स्पेशलिस्ट डॉक्टर ये बताता है कि अगर तुम रोजा रखोगे तो तुम्हारी यह बीमारी बढ़ जाएगी। कोई डॉक्टर है जो शुगर का स्पेशलिस्ट है, वो अगर ये बताता है कि अगर तुम रोजा रखोगे तो तुम्हारा शुगर बहुत बढ़ जाएगा, तुम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, तो उस मुसलमान तजर्बाकार माहिर डॉक्टर की बात को भी मानकर अगर कोई रोजा नहीं रखेगा तो शरीयत के नजदीक वो गुनहगार नहीं होगा, शरीयत उसको माफ करती है। लेकिन शर्त क्या है कि मुसलमान तजर्बाकार माहिर, तीन बातें हैं उसमें, तजर्बाकार माहिर मुसलमान डॉक्टर अगर ये कहता है तो तुम रोजा नहीं रख सकते हो, और ऐसी सूरत में तुम्हारे लिए रोजा माफ तो नहीं है लेकिन जब अल्लाह ताला तुम्हें सेहत देगा तो तुमको रोजा रखना पड़ेगा। अब अगर बीमारी ऐसी है कि ठीक होने की उम्मीद ही नहीं है, बाद बीमारी ऐसी होती है मुसलसल चलती है, यहां तक कि वो बीमारी आदमी को, बीमार को कब्र में ले जाती है, तो अगर बीमारी ऐसी है या बुढ़ापा इतना ज्यादा है कि फिर से जवान होने की उम्मीद नहीं है, बुढ़ापा ऐसी है, ऐसा बुढ़ापा है कि फिर से उसको मजीद ताकत आने की उम्मीद नहीं है, यकीन नहीं है, तो अब ऐसे लोगों के लिए क्या है, फिदिया। फिदिया, फिदिया का मतलब यह है कि एक रोजे के बदले में चाहे वो बीमार हो, चाहे वो बहुत ज्यादा बूढ़ा हो, बहुत ज्यादा कमजोर हो, ऐसे लोगों को ये हुक्म है कि वो एक रोजे के बदले में एक फिदिया दे। जैसे नमाज का है, अगर कोई आदमी मर गया और उसके ऊपर कुछ नमाज बाकी रह गई तो वो नमाज अदा कैसे होगी, कोई दूसरा आदमी तो दूसरे की नमाज नहीं पढ़ सकता है,
दूसरा आदमी दूसरे का रोजा नहीं रख सकता है। रोजे और नमाज का सवाब दूसरे को पहुंचा सकता है लेकिन रोजा रख नहीं सकता है दूसरे की तरफ से। नमाज का सवाब पहुंचा सकता है लेकिन दूसरे की नमाज खुद नहीं पढ़ सकता। तो अब उसके लिए हुक्म यह है कि उसके वारिसीन या तो फिदिया दें या जो माल वो छोड़ करके मर गया है उसमें से एक सुल्स माल इसके लिए खास कर ले कि हम उससे फिदिया अदा करेंगे। तो उसको फिदिया देनी होगी हर नमाज के बारे में उतनी ही जितना के हर रोजे के बारे में है। और फिदिया कितनी है ये सब मसाइल मालूम करना चाहिए। ये तकरीर की बात नहीं है, तकरीर में ये सब मसाइल नहीं आते हैं और लोग इसको बताते भी नहीं है। इसको आपस में मालूम करने की बात है, पूछने की बात है। फिदिया कितना है? जितना के सदक़े फित्र होता है। सदक़े फित्र, सदक़े फित्र 2 किलो 45 ग्राम गेहूं। गेहूं को तो हम लोग बहुत जल्दी कह देते हैं लेकिन अगर इतनी ही खजूर की बात आ जाए तो अब आप सोचेंगे कि साहब ये तो 15 एरो हो जाएगा या उससे भी कम बेश हो सकता है। अगर उससे किशमिश की बात आ जाए, वो छोटा छोटा दाना जो होता है बहुत मीठा किशमिश, पता नहीं क्या कहते हैं उसको, हैं? रोजाइन। तो उसकी अगर बात आ जाए तो वो और महंगी है। उसको कहें कि 2 किलो 45 ग्राम आप दीजिए तो वो और महंगी है। तो उसकी तरफ हमारी और आपकी नजर नहीं जाती है लेकिन जो चीज सबसे सस्ती है पिसान, उसकी तरफ हमारी और आपकी निगाह जाती है और शरीयत ने उसकी भी इजाजत दी है। अगर कोई उसको भी दे देता है तो उसकी तरफ से फिदिया अदा हो जाएगा, उसकी तरफ से सदक़े फित्र अदा हो जाएगा। तो एक रोजे के बदले में ऐसा आदमी कि जिसकी ताकत लौटने की उम्मीद नहीं है उसको चाहिए कि एक रोजे के बदले में एक फिदिया दे। फिर अगर अल्लाह ताला ने उसके फिदिये को कबूल कर लिया और उसकी सेहत लौट आई, तंदुरुस्त हो गया, ताकत वाला हो गया, रोजा रख सकने के लायक हो गया, तो अब शरीयत का हुक्म यह है कि उसको फिर से रोजा ही रखना चाहिए, कज़ा रोजा ही रखना चाहिए। उसने जो फिदिया दिया है वो नेक आमाल में, उसके नामे आमाल में नेकियों के अंदर वो इजाफा करेगा, नेकियों में वो बढ़ाएगा, इसलिए कि उसने अल्लाह को खुश करने के लिए फकीरों को मिस्कीनों को ये चीज दी है। इसलिए कि फिदिया का जो हकदार है वो आम मुसलमान नहीं है, वो सिर्फ फकरा और मसाकीन है। जिसके हकदार जकात के जो हकदार हैं वही फिदिया के भी हकदार हैं। जिनको जकात दी जा सकती है उन्हीं को फिदिया भी दिया जा सकता है। बहरहाल तो कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको शरीयत ने रोजा न रखने की इजाजत दी है, उसमें एक मुसाफिर भी है, बीमार भी है, दूध पिलाने वाली औरतें भी हैं, हामिला औरतें भी हैं, जो बच्चे की परवरिश अभी पेट में कर रही हैं, इस्लाम ने उसकी भी रियायत रखी है, उसको भी कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगर ये गुमान गालिब है कि रोजा रखने से हमारे पेट में जो बच्चा है उसको तकलीफ पहुंचेगी तो वो रोजा ना रखे, शरीयत के नजदीक उसकी गिरफ्त नहीं है। अगर कोई मां अपने बेटे को दूध पिलाने वाली है और वो सोचती है कि अगर हम रोजा रखेंगे तो दूध कम उतरेगा और उससे बच्चे को तकलीफ होगी, बच्चे का पेट नहीं भर सकेगा, तो ऐसी सूरत में भी उसको रोजा न रखने की इजाजत है। अगर वो चाहे तो रोजा न रखे लेकिन इन दिनों की कजा वो बाद में कर ले, बाद में वो रख ले। तो बास सूरतें ऐसी हैं जैसे मुजाहिदीन भी अगर रोजा ना रखें तो उनके लिए गिरफ्त नहीं है। और भी कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके लिए शरीयत ने छूट दी है, तो हमें इन मसाइल को मालूम करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको तौफीक अता फरमाए कि हम मसाइल दीनिया को पूरे तौर पर मालूम करें और उस पे चलने की कोशिश करें। अल्लाह ताला ही तौफीक देने वाला है। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़े सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। حبيبي يا رسول الله خلصني.
یا رسول اللہ।